बच्चा आओ, आ जल्दी। अभी लाइट बंद नहीं होगा, मतलब 5:30 बजता है तो मतलब लाइट बंद करने का टाइम हो जाता है। अभी हम बंद नहीं करेंगे, तुम वहाँ जो चल गया है गुस्सा होते रहो, उससे को मतलब ना ही एकदम लाइट नहीं बंद होगा। अभी जय जय भी नहीं हुआ है, तेरा लाइटें बंद हो जाए। हाँ नहीं बंद करेंगे नहीं, एकदम लाइट नहीं बंद होगा अभी। तो ऐसी सोच है। एकदम अभी लाइट नहीं बंद करेंगे, अभी जय जय भी नहीं हुआ है, इतना जल्दी लाइटें बंद हो जाए इसके लिए। गुस्सा करते रहो, मुड़ी पटकते रहो तुम, करते रहो गुस्सा। चुप, भगा